अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स की वाले देते पे यूट्यूब चैनल टेक्निकल हाजी नुमान। उम्मीद करें तो सारे खैर खैरियत नाल हो। आज मज़दार ब्लॉग को स्टार्ट करने पे हैं। भाई दी शादी वाली रूटीन को लगे पे हैं। हुण तक ईद का गैप आ गया ही। आज तो जरा घर दी वाला सेटिंग दिखाने पे हैं। आज 6वीं ईद खैर दी रूटीन के नाल हर चीज़ अपनी मामूल जो आ गई है। सारे मिस्त्री आज सारे बराबर थी गए हैं, काम को लग गए हैं। जुमेरात दी हैं तो वो अपना काम दिखाने पे हैं। ये सब खड़ते हैं बहर, ये सारे बहर का व्यू। आज माशाल्लाह तो फुल कानेस पेंट थी गई, डोर पेंट थी गए हैं। आज असा मीटर का सारा जरा डंडा है ना, ये हल चुल गया है। कल सही को सेट करवाया है। ये तले सीमेंट वगैरह भरवाई से रिपेयरिंग कराई से ये नवे क्लिप लग गए हैं। ये कुछ मुरम्मतियाँ हैं पे ख़राब थे खड़ोते हैं। ये सारियाँ कीतियाँ से ये मुरम्मतियाँ थे खड़ोती हैं सारियाँ। इन्हें तो हूँ बड़ा पेंट थी उन्हें। आज इंशाल्लाह इन्हें तो बाहर का पेंट क्लियर थी वैसे मुकम्मल थी वैसे। ये सारी गली साइड वाली गली है, ये सारा घर कॉर्नर थे। ये सारे हाली पेंट रांधे पे हैं। इन्हें मुरम्मतियाँ हैं पे कल मिस्त्री से दवाया से मिस्त्री कल पूरी दीवार लगी है। ये काम करेंगे सारा, ये उन्हें हर चीज़ को संभाला है। ये मुरम्मतियाँ सारियाँ जरी है ना इतने खड़ोते हैं। तो हूँ इन्हें तो पेंट रांधा पी है। पेंट इंशाल्लाह आपका काम कहना पिया है तो हूँ कहने अंदर ये सारे हैं घर के मनाजिर। मोटरसाइकिल अंदर रश लगा खड़ोता है। ये जितने ऐसे को मिस्त्री अब्बा बैक करते हैं सारा अपना अपना मोटरसाइकिल है। अस्सलाम वालेकुम रज़ा उस्ताद, खैर ना ला के वे ईद खैर दी गुजरी है। ये हाले ग्रे शीटा नाल खेड़ते खड़ोते हैं। ग्रे शीट हाले खड़ोती है। सारे रगड़ाई उस्ताद हैं। ये माशाल्लाह फर्ज रिजल्ट बेस्ट है। ये रगड़ाई ये पॉलिश थी पई है। अंदर के थी भी है इधर से पॉलिश थी गई है। ये कमरा सारा फाइनल थी गई माशाल्लाह ज़बरदस्त शाइनिंग चमक तो दिखे नहीं कमरे की बेहतरीन किस्म की है ना चमक है। ये सारा कमरा फाइनल थिया पिया है। ये तो इतों को लिखा रहे वहाँ बाहर के मनाजिर। इधर पेंट थी है ही नहीं। अच्छा ये सारा ने आपड़े आपड़े कमा को लगते पेन। ये ग्राइंडर आ गए कटाई वाले। ये सीमेंट बॉन्ड आ गई है। ये सौसा बनाते वेंदे पेन बाथरूम दे विच टाइलां लगदे पे हैं कमोड वाली जगह ते। लेबर जोर शोर नाल अपने काम कारां को लगी पई है। अफान खान काम को छिकवाई पे हैं। व्यूअर्स आज दे व्लॉग को एंड पे करेंगे। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।